हायर स्मार्ट किचन में आज बन रही है सिलेंट्रो बाइट्स, जो कि तैयार होंगी विद हायर ग्रिल माइक्रोवेव ओवन। सिलेंट्रो बाइट्स प्रिपेयर करने के लिए सबसे पहले चिकन ब्रेस्ट को क्यूब्स की फॉर्म में कट कर लें। फिर सिलेंट्रो को इवनली कट करके उसमें ऐड करें 2 गार्लिक क्लोव्स, 1 टेबलस्पून सॉल्ट, 1 टेबलस्पून ब्लैक पेपर, 1 टेबलस्पून कोरिएंडर पाउडर, हाफ लेमन, 3 टेबलस्पून ऑयल ऐड करके इसको मिक्स कर लें और फिर इस मिक्सचर को पोर कर दें चिकन बोनलेस क्यूब्स पर और अच्छे से मिक्स कर लें और 2 घंटे के लिए मैरिनेट करके रख दें। फिर इस मिक्सचर को ट्रांसफर करें माइक्रोवेव ओवन सेफ प्लेट पर और रख दें माइक्रोवेव ओवन के अंदर। नाउ वी विल सेट द टाइम एंड मोड। ग्रिल कॉम्बी बटन की मदद से C2 का मोड सेलेक्ट कर लें और 25 मिनट्स का टाइमर लगाकर स्टार्ट का बटन प्रेस कर दें। आफ्टर 25 मिनट्स आपकी जूसीएस्ट सिलेंट्रो बाइट्स तैयार हैं विद हायर ग्रिल माइक्रोवेव ओवन। सर्व इट एंड एंजॉय इट।